क्या आपको पता है कि मुसलमान हर साल ईद क्यों मनाते हैं? ये ईद हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल की याद में मनाई जाती है, जब हजरत इब्राहिम ने ख्वाब में देखा कि वो अपने बेटे हजरत इस्माइल को अल्लाह के हुक्म से कुर्बान कर रहे हैं। हजरत इब्राहिम ने अपने बेटे को ये बताया तो हजरत इस्माइल ने फरमाया, अब्बा जान, जो आपको अल्लाह का हुक्म मिला है उस पर अमल कीजिए, इंशाअल्लाह आप मुझे साबिर पाएंगे। जब हजरत इब्राहिम कुर्बानी के लिए तैयार हुए और इस्माइल को लिटा दिया तो अल्लाह ताला ने उनकी इम्तिहान में कामयाबी देखकर हजरत इस्माइल की जगह एक दुम्बा भेज दिया और हजरत इस्माइल की जान बचा ली। और यही सुन्नत इब्राहिमी ईद पर अदा की जाती है।